75,000 से 80,000 रुपीज के प्राइस पर क्या क्या कंपोनेंट्स चूज किए गए हैं टेक ड्रीम स्टोर पर पीसी बिल्ड के लिए। AMD Ryzen 750 700X प्रोसेसर 8 कोर 16 थ्रेड पेयर्ड विद MSI B550A Pro मदरबोर्ड इजीली हैंडल हो जाएगा। कूलर की बात कर लें डीपकूल AG 400 प्लस थर्मल्स जो है वो मैनेज कर लेगा, नो इश्यूज। रैम की बात कर लें 16 GB Corsair Vengeance LPX 3600 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी वाली रैम। स्टोरेज आप देख सकते हैं सैमसंग की 970 EO प्लस NVMe SSD 500 GB की। ग्राफिक्स कार्ड आप देख सकते हैं रेडियन 6650 XT सैफायर की तरफ से, कॉर्सेर का CV650 ब्रोंज पावर सप्लाई यूनिट एंड गैलेक्स का रेवोल्यूशन 01 कैबिनेट। आप भी अगर करवाना चाहते हैं अपने लिए ऐसा कोई कमाल का पीसी बिल्ड, डोंट फॉरगेट टू कॉन्टैक्ट आवर टीम।